much. Thing for you all. Oh, which is a surprise. I see. Yep. मेरे लिए सब एक है, लालच हटा दोगे तो बंदे सारे नेक है। मुझे मुल्क का नाम बताया किताब ने और बांटा दबाव ने। यहाँ मेरा भाई, वहाँ भी मेरा भाई, वहाँ भी मेरी माँ जैसी होगी कोई माई। पतली सी कांटों की तारों ने करा है अलग, अब वो भी नहीं जिन्होंने लकीर थी बनाई। करूँ मिन्नत मौला तेरे दर पे, तू उनको संभाल जो खड़े सरहद पे, जो लड़े मिट्टी के लिए, मिट्टी में मिले और मिलने चले कुदरत से। It was fantastic. We were at PDT today and we got our band, Zuban the band, over here, and it was a wonderful experience. The crowd was great and we had a great time performing for them. And Sarah, a lead in the band, she was absolutely fantastic. Sarah? I love being on stage. Actually, ये मेरा पहली बार है PDT पर, and I think it's a great venue, and I'm really happy to be here. और मैं particularly खुश हूँ क्योंकि मुझे ज़ुबान के गाने perform करने को मिले, जो मैं बहुत बार कर चुकी हूँ, लेकिन बॉम्बे में मैं पहली बार कर रही हूँ एक ऐसे environment में, तो मैं बहुत ही खुश हूँ. Our film's name is Zuban and it's releasing on the 4th of March, and it's a beautiful story. It talks about finding your true self and realizing your dreams and going for it. Bahut pyari kahani hai, bahut pyara music hai by Ashu Pathak, and bahut pyara Vicky Kaushal hai. Bahut pyara Vicky Kaushal hai aur bahut hi amazing Sarah Jane Dias hai. Thank you. And 4th March ko release ho rahi hai. Please mauka nikaliye, time nikaliye and apne friends ke saath, apne family ke saath jaakar please dekhiyega ye film, and we are very very hopeful and very sure that it will touch your heart. The film is called Zuban and it's about finding your inner voice and being in touch with that. So, when was your moment to find that thing, and in your life, when did you actually listen to your inner voice, and when was that? It actually happened when I was doing my engineering, and it was the second year of my engineering where the faculty, our faculty teachers took us for an industrial visits, and तब तक मैंने कुछ सोचा नहीं था मुझे आगे life में करना क्या है, and subconsciously वो performer हमेशा था कि मैं stage पे हमेशा active था, but they took me to that industrial visits and वहाँ जाके मैंने देखा, and that was the first time I asked myself कि Vicky तू क्या करना चाहता है, because this is not what you want to do. 9-to-5 job I could not see myself doing. So that was the first time I asked myself कि what will give you happiness, what do you really want to do in life. So that was the moment for me. जब मैंने फैसला किया था कि मुझे अपना जॉब क्विट करके मिस इंडिया बनना था, तब विकी, जैसे कि ये आपकी दूसरी फिल्म है मसान के बाद, मसान के बाद उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे, अपने किरदार के बारे में थोड़ा बताइए, सरदार का रोल करेंगे जी. मेरे किरदार का नाम है दिलशेर, सरदार कैरेक्टर है, एंड म्यूजिक से डरता है, हकलाता है, बोलने में तकलीफ होती है, उसकी अपनी कॉम्प्लेक्सिटीज़ हैं, पर उसके बहुत सारे ख्वाब हैं, बहुत सारे ड्रीम्स हैं जिनको वो फुलफ़िल करना चाहता है, एंड कैसे उसकी इस जर्नी में टू फुलफ़िल हिज ड्रीम्स, कैसे जिस चीज़ से वो भागता है म्यूज़िक, कैसे वही चीज़ उसे कहीं ना कहीं अपने आप से जोड़ती है, अपने आप को, अपने ट्रू सेल्फ को रियलाइज़ करवाती है, ये है वो कैरेक्टर एंड ये वो बात. दोनों गाने अच्छे चल रहे हैं, वो पसंद कर रहे हैं. लोग इन्जॉय कर रहे थे, एंड येस बिकॉज वी वर काइंड ऑफ अ बिट श्योर अबाउट इट, बिकॉज जब हमने भी पहली बार सुना था कि ये गाने हैं, एंड तब हम भी क्वाइट कॉन्फिडेंट थे कि ये कुछ फ्रेश है, यू नो, कि एक होता है कि बहुत अच्छे गाने हैं वो है, बट एक फ्रेशनेस एलिमेंट जब आ जाती है, देन इट्स अ USP. तो वो आई थिंक इस फिल्म का USP, दैट फ्रेश एंड कैची. And catchy. Music is my art. Simple gaane, achhe gaane, aur it's easy to remember them, and I think that's what makes famous songs. And I think bahut time ke baad ek film aayi hai jisme almost har genre ka music hai. Haan. And you know, there's a peppy dance number, there's a Punjabi rock anthem, there's a love ballad. But very desi, because tell them who wrote the lyrics of. Yeah, to isme Hindi lyrics bhi hain jo Varun Grover ne likhe, and isme Punjabi lyrics bhi hain.
जो हिंदी लिरिक्स हैं जो मिस्टर वरुण ग्रोवर ने लिखे हैं एंड जो पंजाबी लिरिक्स हैं वो पत्थर साहब ने लिखे हैं पंजाब से हु इज़ अ लेजेंड व्हेन इट कम्स टू पंजाबी लिटरेचर एंड पंजाबी पोइट्री तो उन्होंने हमें हमारी फिल्म को ब्लेस किया है विद हिज लिरिक्स एंड इट वाज अ ड्रीम कम ट्रू कि हम उनके गाने पे हम लिपसिंग कर रहे थे परफॉर्म कर रहे थे तो देर आर वेरी सोलफुल एंड वेरी नाइस नंबर्स इन द फिल्म अभी की मसान सुलझी हुई फिल्म थी ये भी जब ट्रेलर देखा तो सुलझी हुई फिल्म लगी तो विकी कौशल को देख सकते हैं ऐसी सुलझी हुई चेहरे करते हैं विकी कौशल को आई थिंक आप हर किस्म की फिल्म में देखोगे आने वाले फ्यूचर में हाँ बस मतलब मैं खुद एक एक्टर ऐसा एक्टर हूँ जो चलना सीख रहा है अभी बच्चा है वो चलना सीख रहा है वो गिरेगा उठेगा दौड़ेगा तो हर किस्म का रोल करना चाहता हूँ हर किस्म की फिल्में करना चाहता हूँ एंड इंशाल्लाह आप हर किस्म के फिल्म्स में मुझे देख पाओगे थैंक यू थैंक यू